दोबारा नहीं हुआ वो ये शेर सुन लें, और उसके बाद अगर दिल गवाही देना तो फिर सुभान अल्लाह कहना हाथ उठाकर। चलो सलाम करें उनके आस्ताने का, अगले मिसरे में तो आपका चेहरा भी देखूंगा और फिर सुभान अल्लाह सुनूंगा आपसे। चलो सलाम करें उनके आस्ताने को, हुसैन पाल के जिसमें दिया समान सुन्नत पढ़ने लगा हूँ, हुजूर की नात हो गई, नात के बाद अपने दिल की बात करने लगा हूँ। वो क्या है? हक सजदा सहीफा है। बुलंद आवाज से बोले सुभान अल्लाह। मुझे उस्ताद जी ने हुक्म किया तो मैं इंशाल्लाह शान साहबा जरूर पढ़ूंगा, और ये पहले मिसरे पे ही आपको मैंने चेक कर लेना है आप किस तरह सुनते हैं। दूसरा मिसरा जरा संभालना। हक सजदा अल्लाह मेरे सारे बोलो कहना सोनेगा अबू बकर खलीफा कहना सोने, जिसके हाथ से दामन है दोनों हाथ उठा के बोले कहना सोनेगा सोनेगा कहना सोनेगा सोनेगा कहना
दिल दे चैन को ला ला सबकी आवाज आ जाए, ईमान ताजा हो जाएगा भाई। बोलो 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 ला नोदी किस्मत यारो भली उस्ताद जी बैठे हैं। चार बातें मैंने आपसे करनी है और फिर उसके बाद आपकी सुभान अल्लाह सुननी है, ज़ौक़ देखना है आपका। इस कलमे पे सुने, गरूर टूट गया कोई मर्तबा न मेरा, सितम के बाद भी कुछ हासिल जफा न मेरा, सरे हुसैन